राम राम भाइयों, मैं आ गया हूँ संगम स्नान करने। मैं भी बहुत पाप कर चुका हूँ। सोचो, आओ गंगा स्नान करते हैं। बहुत अच्छा लगता है यहाँ आके, पानी बहुत ठंडा है। स्नान करने के बाद मैं आ गया हूँ हनुमान जी के मंदिर। भाई सच में मजा आ गया इस गर्मी में। आप लोग भी आओ और मुझसे मिलो। बहुत तेज भूख लगी थी तो सोचा केला खा लूं। अब देखता हूँ कहीं भंडारा मिल जाए तो मजा आ जाए। चेक आउट माय न्यू कैप। Swag, right?